ओडीओपी नहीं है, ODOM है ये। कुछ लोग जवानी में ही बूढ़े दिखने लगते हैं और कुछ लोग आप देखते होंगे बूढ़े होने के बाद भी जवान दिखते हैं। अब देखिए गांजा कम पड़ रहा है, अब कब सिरप चल रहा है। SIR की प्रक्रियाओं के लिए सरकार ने डेट बढ़ा दी है। कब सिरप है क्या कहेंगे? आजमगढ़ से कनेक्शन जुड़ गया है। मैं आपसे कहूंगा ऊपर करिए। अगर खांसी हो तो जो देसी दवा है ना, गुड़, सौंठ या अदरक या लौंग, काली मिर्च, उसका इस्तेमाल कर लेना। लेकिन बीजेपी की सरकार में ये जो आ रही है कफ सिरप, इससे बचना। इसलिए बचना कि कुछ लोग इसमें मुनाफा कमा रहे हैं। अभी तो स्कीम चल रही थी 1 डिस्ट्रिक्ट 1 माफिया। ये ODOP नहीं है, ODOM है ये, 1 डिस्ट्रिक्ट 1 माफिया। अभी तो हम लोगों ने खोजबीन करके भारतीय जनता पार्टी के भाजपा माफिया जीवी के सहारे और इनके संगी साथी मिलकर के ये जो बड़ा काम कर रहे थे और हमें आपको बदनाम करते थे, सच्चाई तो ये है कि महागुंडा राज चल रहा है इस समय। ये जो गुंडा राज वो बदनाम करते थे, अगर इस सरकार में देखोगे तो महागुंडा राज चल रहा है। और ODOP नहीं, जो हमें आपको सबको कहते थे 1 डिस्ट्रिक्ट 1 माफिया, जब से माफियाओं की सूची निकाली हम लोगों ने जानकारी कर करके कि 1 डिस्ट्रिक्ट 1 माफिया ODOM, ये बीजेपी के, इसका खुलासा हम लोग इसी तरह करते रहेंगे। इनकी जो हेरा फेरी है, पोल पट्टी, हम लोग इसी तरह खोलते रहेंगे। आईडी ऊपर करिए यार। जवानी और बुढ़ापा कुछ नहीं होता। कुछ लोग जवानी में ही बूढ़े दिखने लगते हैं और कुछ लोग आप देखते होंगे बूढ़े होने के बाद भी जवान दिखते हैं। सर संचार इन बातों में मत उलझिए, इन बातों में मत उलझिए, क्योंकि इन्हें कब सिरप का जवाब नहीं देना है। कब सिरप में फंस गए हैं, कभी गांजा में फंस जाते हैं ये लोग। आप जानकारी करना, कोई डिस्ट्रिक्ट नहीं बचा जहाँ गांजा न पकड़ा जाता हो। कभी 5 किलो, कभी 10 किलो, कभी 20 किलो, कभी 15 लाख का, कभी 30 लाख का गांजा। अब देखिए गांजा कम पड़ रहा है, अब कब सिरप चल रहा है। सुनने में आया खांसी से ज्यादा ये नशे में इस्तेमाल हो रहा था। अगर नशे में इस्तेमाल हो रहा था तो कौन लोग जिम्मेदार हैं? ये कब सिरप को पिकवाने में कौन जिम्मेदार है?